गिरती है। आवर्त सारणी में हाइड्रोजन पहला तत्व है, जिसका परमाणु संख्या 1 है। बकरी का दूध सबसे संपृक्त और पौष्टिक पदार्थों में से एक है। सौरमंडल में धूप की रश्मियां 1 सेकंड में 700,000 किलोमीटर तक तेजी से चलती हैं। 1 मिनट में मानव शरीर के अंदर लाखों रक्त कोशिकाएं बनती हैं। बारिश का पानी पृथ्वी पर बूंदों के रूप में गिरता है, जिनमें 36,000 ट्रिलियन गैलों की मात्रा होती है।